on to our next performance. अब आ रहे हैं प्रवीण कौशिक एंड कंपनी विद देयर मस्ती की पाठशाला। पट्टे ना हो तो मेरे कुत्ते की तरह भौंकना हो। बक्कल तार दो पर कौन सा बोल जाता है? चुपचाप बैठ कर पंडो। गुरुजी आ जाऊं? आ जा। इतनी लेट किस तरह आया आज भी? गुरुजी पेट दर्द हो रहा है काढ़ा लिया और 2 दिन हो गए घड़े का सुत्ते दस्त लाग रहे दस्त लाग रहे हैं। तेरा रोज का बहाना हो गया, लेट आना और नया बहाना बना देना। मुर्गा बन जा डाल। नहीं मुर्गा तो मैं बाद में बढ़ूंगा, पहले तो 1 बाल्टी पानी का जुगाड़ कर दो। क्या करेगा 1 बाल्टी पानी का? मेरा तो इसमें काम हो गया, वो जिन्ना धो के आना है 1 बाल्टी पानी। जिन्ना दास का आ गया स्कूल का, वो भी नागराज खड़ा हो जा। आज क्यों नहीं आया था? दिक्कत हो गई ना साहब। क्या दिक्कत होगी थी? वो घर पे भैंस भी आई ना, एक कटिया दी ना। भैंस ने कटिया दी, इसमें क्या खास बात है भाई? खास बात है तो आपे करके दिखा दे। वो तो बदतमीज हो रहा है, बैठ जा बाजरे के रोड। एक बात है भाई, उस सलमान खान का तो खम्मा का सजा हुई, असली काला हिरण तो यो अंडर लाग गया। कदे ना दो कभी आया कर स्कूल में। अरे जिन्नी और दासन ला गया तू आ गए। आप तो रोज नहा के आ रहे हो, फिर भी मेरे वर्गे दिख रहे हो। अरे तेरे वर्गा दिखूं कम से कम नाकता हूँ। जब मेरे वर्गे दिखो तो फायदा क्या हुआ नान का? सर जी एक बात बताओ, सबके कपड़े सूंघते रहते थे आप? बैठ जा। कपड़े ना सूंघता मैं, थारी हरकता था पता लग जाए मने कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं कर रहा। काले पढ़ाई लिखाई तो तू करता नहीं, अरे मैंने सुनी तू बीड़ी भी पीने लग गया। मैं अकेला ना थोड़ी पीऊं, सारे पीवे हैं। सारे के पूरा देश बीड़ी पीने लग गया। जी हद कर दिया आपने। मुंह सूंघते रहते हो सबका। खड़ा हो, खड़ा हो। तेरा कोई और काम धंधा को नहीं? ले यार जब खड़ा हो जाए ढोलकू सा बैठ। हिम्मत उठी है। सुन भाई काले, देख तेरी बहुत शिकायत है, सुधर जा। तू सारी क्लास बिगड़ने लग रही, तेरी हो जाता है, समझ गया? क्लास में सारे पीवे हैं, 2 ने छोड़ के, और छोटू को ना उन्हें भी सिखा के मानूंगा। छोरे तू मान जा, जगह तेरी शिकायत मैंने तेरे पेरेंट्स से आगे लेके जानी पड़ेगी, ठीक से? तेरी शिकायत करनी पड़ेगी मैंने। ठीक है जी। एक काम कर कि बीड़ी तंबाकू से दूर रहा कर, छोरी साड़ियां से भी दूर रहा कर, और देश के प्रति जान देने की नियत रख। ठीक है, छोड़ दी सारी। और ये बता, पहले ये सारी चीज छोड़नी तो जी का क्या करांगे? इतना बड़ा देश के लिए जाने दे जाने। सुन रे, आज के बाद मेरी क्लास में कोई मजाक नहीं चल लगा। जी सर। चुपचाप पढ़ना है सबने, और होमवर्क करके लेके आए हो कि नहीं? मैं चेक करता हूँ तुम्हारे होमवर्क। ये कौन है? पूजा शर्मा। यस सर। इधर आओ, इधर आओ। यस सर। ये होमवर्क क्यों नहीं करके लेके आए? सर वो एक्चुअली मेरे घर पे गेस्ट आ गए थे। अच्छा गेस्ट आ गए थे। जी सर। कौन कौन आया था? बुआ जी, फूफा जी और के 3 बच्चे, फिर सारे टाइम उसी में चला गए सर। अच्छा अच्छा, बहुत टफ होता है ना। जी सर। आई कैन टोटली अंडरस्टैंड। कोई बात नहीं, एक काम करना, कल होमवर्क करके लेके आना, ठीक है? थैंक यू सर। ओके, नो प्रॉब्लम। ये कौन है भाई? करण, इधर आ जा, इधर आ, इधर आ। ये होमवर्क क्यों नहीं करके लेके आया? सर जी कल गेस्ट आ गए सर। तेरा गेस्ट हाउस में बढ़ाऊंगा, डट जा। हैं? होमवर्क करके लेकर झूठ बोलेगा, झूठ बोलेगा। सत्यवादी, सत्यवादी हरिश्चंद्र में बढ़ाऊंगा। कौन गेस्ट आया? मोदी आया तेरे घर? मोदी आया था? हैं? मन की बात करने आया था मोदी? एक तरफ बैठ को अमृत कर जाएगा था। बैठ जा, कल करके ले। और काल नहीं करके काट वो तोड़ गए। सारी की सारी क्लास नालायक कती। और ये कॉपी पे भी कवर नहीं चढ़ा रखी है। कौन है ये? इधर आओ।
पूजा शर्मा यस सर। इधर आ। कॉपी पे कवर क्यों नहीं चढ़ाया? सर मैं गई थी कल कॉपी का कवर लेने, बट बीच में ब्यूटी पार्लर आ गया और मैं वहाँ चली गई। ब्यूटी पार्लर पे जाना पड़ेगा। जी सर जी। जिस तरह थोपड़े पे क्रीमर पाउडर जरूरी हो है ना, वैसे कॉपी पे कवर भी जरूरी हो है। समझ गए? और हर बार माफी नहीं मिलेगी। हाथ ऊपर करके खड़े हो जाओ यहाँ पे, हाथ ऊपर करो। और ये दो और कौन कौन है भाई कवर नहीं चढ़ाया जिनने? दोनों इधर आ जाओ। फिर मारे दोनों इधर आओ जिसने कवर नहीं चढ़ाया। इधर आओ दोनों। क्या नाम बताया से तने अपना? करण। तेरा? अर्जुन। तुम्हारे पढ़न आ रहे हो महाभारत रचन आ रहे हो? पढ़न आ रहे सर जी। पढ़न वाले बच्चे तो कवर चढ़ाया करे। पढ़न की नींद तो लागती नहीं थारी। कल चढ़ा के ले आएंगे सर। कल? आज के थारी भैंस भी आ गई थी? नहीं सर जी। पढ़ाई लिखाई तो तुमने कुछ आती नहीं होगी। अच्छा चलो महाभारत से पूछता हूँ तुम्हारे लिए क्वेश्चन। तू बता भाई, द्रौपदी का चीरहरण किसने कराया था? मैंने ना किया गुरुजी, इसने किया। मेरा नाम क्या? मेरा नाम क्या? तूने क्या हुआ रे? इधर ये लड़ने की जगह थारी? ना जी। स्कूल है, पता है स्कूल क्या होता है? स्कूल तो जी वो हवे जहाँ हमें कूटा जावे है और हमारे माँ बाप को लूटा जावे है। घना शाना बन रहा है? और स्मार्ट बनेगा? नहीं सर जी। तुम घने शाने हो। मुर्गे बन जाओ, मुर्गे बन जाओ, मुर्गे बनो दोनों दोनों। ओए अपने काम में ध्यान दो तुम। और ये कैसे मुर्गा बन रहा है? ऊपर कर इसने, ऊपर कर। मेरी पैंट फट जाएगी सर जी। तेरा कुछ ना फटा, ऊपर कर इसने। तू भी ऊपर कर रहे? अजी मैक्सिमम है मैक्सिमम। तेरा मैक्सिमम मैं बढ़ाऊंगा, डर जा तू। है ऊपर कर। ये डंडे की आवाज बदली बदली कैसी आ रही है? कितने कच्चे पैर खाया? एक अच्छा पहना जी। हाँ जी। 10 कच्चे दिखा? एक अच्छा जी। ऊपर कर, ऊपर ऊपर। ऐसे ही रहना दोनों को, ठीक से? सर हाँ जी। मेरे शोल्डर पेन हो रहे, मैं हाथ नीचे कर लूं? हाँ हाँ कर लो, नीचे हाथ कर लो। सर देखो देखो उन्होंने कान छोड़ा सर, देखो। ये मसाला मांग ये नहीं बड़ा मुर्गा नीचे नहीं होना चाहिए। तुम बैठ जाओ जाके, और तुम दोनों भी बैठ जाओ जाके। कल कॉपिया पे कवर होना चाहिए। जी सर। और जानता सुनो सब लोग, कल थारा एग्जाम है, तैयारी कर कहानी है। क्वेश्चन पेपर बड़ा टफ सेट कराया मैंने, ठीक है? कल आऊंगा क्वेश्चन पेपर लेके। प्रेशर कुकर जैसे सर की बचाए न सीटी तब तक पटक पटक के सर गिरा दे नॉलेज की दीवार। रट्टा मार चढ़ जाए जो बुखार कॉफी से टूटा, खिस खिस के भेजा कर ले दे धार यार। रट्टा मार रट्टा मार रट्टा मार रट्टा हाथ बनाना, एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना। साथी हाथ बनाना, साथी हाथ बनाना, साथी रे साथी हाथ बनाना, साथी रे।
आते जाते हुए मैं सब पे नजर रखता हूँ, आते जाते हुए मैं सब पे नजर रखता हूँ। नाम अब्दुल है मेरा क्या हो, नाम अब्दुल है मेरा रखता हूँ। पेपर मेरी जान मुझे खबर हो, जहाँ तेरी ये नजर हो, मेरी जान मुझे खबर हो, बस मैं आए तुम्हें बंदे हैं मेरे हाथ तुम्हें यार खान की तरह, अरे यार खान की तरह, जहाँ तेरी ये नजर हो, मेरी जान मुझे खबर हो। नहीं जाती ये समझना काम नहीं है तेरे बंदा मुझको राणा जी माफ करना, मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई। छोटा बच्चा जान के ना कोई आंख दिखाना रे, नाचने जा देंगे। छोटा बच्चा जान के ना कोई आंख दिखाना रे,
मैं क्या कह रहा था? समझा क्या? एक बार और कोई बात नहीं, एक बार और